कश्मीर के मुख्यमंत्री की G20 मीटिंग के चलते कल हम बेताब वैली नहीं जा सके थे। यह खुशखबरी है कि वे अपने राज्य को वैश्विक मंच पर प्रस्तुत कर रहे हैं। यह एक महत्वपूर्ण कदम है जिससे कश्मीर को और अधिक विकसित और सुरक्षित बनाने की संभावना है। बेताब वैली कश्मीर की बहुत ही सुंदर घाटी है। आज इन खूबसूरत वादियों में मिलते हैं। बेताब घाटी आकर पर्यटकों को प्रकृति के बेहद खूबसूरत दृश्यों को देखने का मौका मिलता है। सो जो और हाथ से आगे करो, ऐसे करो हाथ से आगे। सलमान नाम है इनका। सोलू भाई डाउन। चलो भाई स्माइल। सोलू भाई डाउन। ये दिस वन। चलो भाई। बेताब घाटी के नाम के पीछे भी एक दिलचस्प कहानी है। दरअसल इसी जगह पर 1983 में आई सन्नी देओल और अमृता सिंह की बॉलीवुड फिल्म की शूटिंग हुई थी। फिल्म के हिट होने के बाद बेताब इस स्थान का नाम रखा गया था। बेताब फिल्म की सफलता के बाद बेताब घाटी ने कई प्रसिद्ध बॉलीवुड निर्देशकों को आकर्षित किया, लेकिन बाद में उग्रवाद के खतरे के कारण फिल्म की शूटिंग रोक दी गई थी। कई वर्षों तक कोई भी घाटी या उसके आसपास के क्षेत्रों के करीब नहीं गया। बहुत वर्ष बाद 2011 में इम्तियाज़ अली ने मौका लिया और अपनी उत्कृष्ट कृति रॉकस्टार की शूटिंग यहाँ की। यह पिक्चर परफेक्ट डेस्टिनेशन पहलगाम से 15 किलोमीटर की दूरी पर है, इसलिए कोई भी आसानी से घाटी तक जा सकता है और यहाँ कैंप लगा सकता है। श्रीनगर से पहलगाम केवल 95 किलोमीटर दूर है, जबकि अनंतनाग जिले से 45 किलोमीटर दूर है। निकटतम हवाई अड्डा श्रीनगर हवाई अड्डा है और निकटतम रेलवे स्टेशन भी श्रीनगर में है। इसके अलावा भारत के सभी प्रमुख शहरों से नियमित बसें हमेशा उपलब्ध रहती हैं। अगर आप प्रकृति से प्यार करते हो तो फिर यह आपके लिए एक आदर्श जगह है। प्रकृति प्रेमी इस जगह की खूबसूरती को प्रभावित हुए बिना नहीं रह सकते। हरे भरे नरम घास के मैदान और बर्फीली चोटियों से घिरी हुई यह आकर्षक घाटी पहलगाम और चंदनवाड़ी के बीच पड़ती है। यहाँ से एक रास्ता अमरनाथ गुफा को भी जाता है। बेताब घाटी आकर पर्यटक चारों तरफ शानदार वनस्पतियों को देख सकते हैं। यहाँ का शांत वातावरण मन को असीम शांति प्रदान करता है। चंद्रमा को समर्पित चंदनवाड़ी हमारा अगला पड़ाव रहा।
जो पहलगाम से 8 किलोमीटर की दूरी पर है। अमरनाथ तीर्थ यात्री पहली रात यहीं बिताते हैं, जहां शिवजी ने अपनी जटाओं से चंद्रमा को अलग कर दिया था। जिस जगह पर ऐसा किया गया, चंदनवाड़ी कहलाई गई। लाइफ में घूमना ज़रूरी है तो आराम करना भी उतना ही ज़रूरी है। तो हम पहुंच गए हैं अपने विश्राम घर श्रीनगर। कल मिलते हैं एक नई उमंग के साथ, ताजगी भरी नई सुबह में। चाय के साथ क्या खेल कर रहा है, देख लो कि चाय के साथ इस बंदे ने क्या किया। तो सर कैसा अब इसके बाद हम कहाँ चलेंगे? तो अगला पड़ाव हमारा कौन सा होने वाला है, इसका डिसीज़न हम ले चुके हैं। तो मिलते हैं कल के नए एपिसोड में गुलमर्ग में। में जैसे गंडोला है और बर्फ वगैरह का है और वहाँ नेचुरल ब्यूटी है, आपको ये लगेगा जैसे स्विट्जरलैंड ऐसी जगह का इंतजार मतलब हेवन। तो मिलते हैं गुलमर्ग की इन हसीन वादियों में एक नए एपिसोड के साथ। शुक्रिया दोस्तों।